सफा हो गया। ये को भी ऐसे सफा करना है ना। ये नेट तो बहुत गंदा होता है। और अभी तो इसमें ये बहुत गंदा दिखता है ना। बीच बीच में ऐसे सफा करना है आप लोग भी। हम इसे भरा के रखते हैं जब पानी नहीं आता यूज़ करने के लिए। और कपड़ा को भी डायरेक्ट ये कर सकते हैं ना। तो हम लोग का ये तो सुबह को ही पानी आता है ना, का वजह से तो प्रिजर्व करके रखना होता है।